Hello, my dear students. Previous, we discussed about three chapters. Which chapters? History of early humans, our earth, now states of India. Three chapters our completed. Now revision is going on. I hope all of you studied very, very well. So, dear students, here I explain shortly history of early humans. History of early humans, we see here. Life cycle of early humans. Their food habits, houses, clothes, tools, communications. हमने पहले देखा था हिस्ट्री ऑफ अर्ली ह्यूमंस में उनका रहन सहन कैसा है, उनके क्लॉथ्स वो कैसे पहनते हैं, वो कौन से टूल्स यूज करते हैं, हथियार यूज करते हैं और कम्युनिकेशन वो कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं, इसके बारे में हमने पहले ही देखा है. लेकिन अभी आपको आपके एग्जाम के द्वारा एक रिविजन करना है. उस रिविजन में आपको क्वेश्चन आंसर लर्न करने हैं और राइट भी करने हैं. इस हिस्ट्री ऑफ अर्ली ह्यूमंस में फिर हमने देखा था डिस्कवरी ऑफ फायर, देन हमने देखा था इन्वेंशन ऑफ व्हील, देन फार्मिंग, देन डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स. एंड अर्ली ह्यूमंस रियलाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ एनिमल्स. दे स्टार्टेड डोमेस्टिकेटिंग एंड ब्रीडिंग देम टू. प्रोबेबली द डॉग वॉज द फर्स्ट एनिमल टेम्ड बाय द ह्यूमंस. सो डियर स्टूडेंट्स, shortly you have to revise the history of early humans. Our next chapter is the earth. The earth is a planet, any planet. The earth is a planet. A planet is a heavenly body that revolves around the sun. The earth is the only planet that has life. Then we discuss about globe. Globe is the model of the earth. Map. A map is a drawing of a place on a flat surface. It can shows the whole earth or parts of it at one go. हमने देखा हमारे अर्थ में हमारी अर्थ. अर्थ इज अ थर्ड नंबर प्लैनेट. इन आवर सोलर सिस्टम देयर आर एट प्लैनेट्स. आवर अर्थ नंबर इज थर्ड नंबर. फिर हमने देखा था ग्लोब. ग्लोब क्या है? ये अर्थ का एक रिप्रेजेंटेटिव है. इसके द्वारा हम अर्थ कैसी है, कैसी दिखती है, उसके अंदर के डिटेल्स क्या है, इसमें हम देख सकते हैं. देन हमने देखा था मैप. मैप हमें अर्थ से, मॉडल ऑफ द अर्थ ग्लोब से भी ज्यादा यूजफुल लगता है, क्योंकि हर डिटेल्स मैप के अंदर अवेलेबल रहते हैं और हम देख भी पाते हैं और वो इजीली यहां से हम कैरी भी कर सकते हैं मैप को. कॉन्टिनेंट्स. कॉन्टिनेंट्स मीन्स लार्ज लैंड मासेस आर कॉल्ड कॉन्टिनेंट. इट इज द डेफिनेशन ऑफ कॉन्टिनेंट्स. देयर आर 7 कॉन्टिनेंट्स. हाउ मेनी कॉन्टिनेंट्स स्टूडेंट्स? 7 कॉन्टिनेंट्स. व्हाट इज दैट नेम? एशिया, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, यूरोप एंड ऑस्ट्रेलिया. देयर आर दी 7 कॉन्टिनेंट्स. ऑस्ट्रेलिया इज द स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट. एशिया इज द बिगेस्ट कॉन्टिनेंट. सो एशिया इज द लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट. कॉन्टिनेंट्स आर फर्दर डिवाइडेड इंटू स्मॉलर पार्ट्स. दैट स्मॉलर पार्ट्स कॉल कंट्रीज. Our country India is a part of Asia. Which continent our country part of? Our continent is Asia and country name is India. So dear students, then we see here oceans. There are 5 oceans. The look at the map of the world again. The blue color shows water. The large water bodies that surrounded the continents are called oceans. Smaller water bodies are called seas, rivers and lakes. There are 5 main oceans: Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean,
अंटार्कटिक ओशियन या सदर्न ओशियन एंड द आर्कटिक ओशियन. द पैसिफिक ओशियन इज द लार्जेस्ट एंड डीपेस्ट ओशियन एंड द आर्कटिक ओशियन इज द स्मॉलेस्ट ओशियन. सो माई डियर स्टूडेंट्स, यू हैव टू प्रैक्टिस ऑल द क्वेश्चन आंसर्स एंड रिवाइज द चैप्टर. नाउ आवर थर्ड चैप्टर स्टेट्स ऑफ इंडिया. हियर इज द डिफरेंट some little changes I mentioned in my previous videos. Which changes? Here it is, 29 states and 7 union territories. But now change, how many states? 28 states and 9 union territories. States of India. India become independent on 15th August 1947 and formed its own government. What is meant by government? A government is a group of people who are responsible for controlling a country or a state. It looks after the welfare and the safety of the people. It makes laws to run the country or the state smoothly. Then we see here, there are two types of government, central government and state government. Central government part, the Prime Minister, President, Vice President and other ministers. They live and work in New Delhi. Delhi is the capital of India. The Parliament of India is the law-making body of the central government. The President of India lives in Rashtrapati Bhavan. Where is he live? Rashtrapati Bhavan. Then state government. There are 28 states in India. Every state has its own government that elected by the people of the state who are called voters. The governor, the chief minister and other ministers are the part of the state government. The governor, central government, president, then state government, governor. The governor lives in Rajbhavan. The state government looks after the education, health, welfare of the people and the state and also maintains law and order. देखिए अभी हमने यहाँ पे देखा है कि गवर्नमेंट हमारे यहाँ पे दो प्रकार की गवर्नमेंट हमने यहाँ पे देखी है. केंद्र सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को हम क्या कहते हैं? राज्य सरकार. हर एक राज्य की अपनी अपनी अलग सरकार है. सेंट्रल गवर्नमेंट मीन्स केंद्र सरकार को हमारे यहाँ पे जो 28 स्टेट्स है एक साथ उनको देखना या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना इतना नहीं हो पा रहा था. इसलिए हमारे जो लीडर्स है उन्होंने एक छोटे छोटे स्मॉल यूनिट्स बनाए, उसे क्या कहते हैं हम? स्टेट. फिर जब भी स्टेट गवर्नमेंट को राज्य सरकार को केंद्र सरकार की मदद लगती है तो राज्य सरकार केंद्र सरकार के पास जाते हैं. लेकिन केंद्र सरकार हमारे पूरे देश के ऊपर उसकी निगरानी रहती और केंद्र सरकार उनको हर एक उनकी इस पे मदद करती है, सहकार्य करती है. फिर हमने देखे अभी यहाँ पे एक लिस्ट है, देखो आपके बुक में 29 यहाँ पे बोला है लेकिन हमें 28 स्टेट्स रन करने हैं. उनकी कैपिटल यहाँ पे जम्मू कश्मीर अब स्टेट नहीं है, यूनियन टेरिटोरीज में चला गया है. फिर हमें अभी यहाँ पे देखना है यूनियन टेरिटोरीज. अब यूनियन टेरिटोरीज ये अलग पार्ट है, जैसे केंद्र सरकार है राज्य सरकार है वैसे यूनियन टेरिटोरीज को हम कहते हैं केंद्र शासित प्रदेश. यहाँ पे उनकी खुद की गवर्नमेंट होती है लेकिन ये डायरेक्टली कंट्रोल के किसके कंट्रोल के अंदर आते हैं? केंद्र सरकार के. उसे हम क्या कहते हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट. ये यूनियन टेरिटोरीज है तो कितने है यहाँ पे? 7 मेंशन किए लेकिन 9 यूनियन टेरिटोरीज है. कितनी यूनियन टेरिटोरीज है? 9. द यूनियन टेरिटोरीज आर स्मॉल पार्ट्स ऑफ इंडिया दैट कम अंडर द डायरेक्ट कंट्रोल ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. दे आर नॉट इंक्लूडेड इन स्टेट्स. ये स्टेट्स के अंदर इंक्लूड नहीं होते हैं. केंद्र शासित प्रदेश एक अलग हिस्सा है, ये डायरेक्टली केंद्र सरकार के कंट्रोल के अंदर जाता है. फिर यहाँ पे हमें देखना है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट मीन्स जहाँ हम रहते हैं उससे हम कनेक्टेड है, हम लोकली रहते हैं जैसे ग्राम पंचायत, म्युनिसिपल कमिटीज,
म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। अब म्युनिसिपल कमिटीज मीन्स क्या है? नगर पालिका, महानगर पालिका, ग्राम पंचायत, हमारी ये लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, ये लोकल लेवल पे काम करने वाले ये बोर्ड्स है। इंडिया हैज अ लार्ज पॉपुलेशन, तो टू रिड्यूस द बर्डन ऑफ द सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट, लोकल बॉडीज हैव बीन सेट अप इन विलेजेस, टाउन एंड सिटीज। इंडिया विलेजेस ऑफ इंडिया हैव ग्राम पंचायत, विलेजेस के अंदर कौन काम करता है? ये ग्राम पंचायत। और टाउन और सिटीज में कौन काम करता है? म्युनिसिपल कमिटीज एंड म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, नगर पालिका, महानगर पालिका और नगर पालिका, ये सिटीज और टाउन्स में काम करती है। दीज बॉडीज फ्रॉम द लोकल सेल्फ गवर्नमेंट टू लुक आफ्टर द नीड्स ऑफ द पीपल, ये जो लोकल बॉडीज है लोगों के मदद के लिए, लोगों को सहकारी करने के लिए काम करती है। हमें देखो, हमारे गांव में रस्ते बनाना, जल की सुविधा उपलब्ध कराना, ये सारी चीजें हमें प्रोवाइड कौन करते हैं अभी लोकल लेवल पे? लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। सो डियर स्टूडेंट्स, ऑल थ्री चैप्टर्स यू हैव टू रिवाइज एंड योर रिविजन विल बी गोइंग ऑन स्ट्रॉन्गली। ओके, सो डियर स्टूडेंट, कीप प्रैक्टिसिंग एंड बेस्ट ऑफ लक ऑफ योर एग्जाम। थैंक यू।